से बड़ोदरा जंक्शन रेलवे स्टेशन पहुंच गए दोस्तों। यहाँ पे हमारी ट्रेन 10 मिनट की रहने वाला है। बाकी दोस्तों बड़ोदरा जंक्शन रेलवे स्टेशन है। यहाँ से दोस्तों एक रतलाम के लिए एक मुंबई और एक अहमदाबाद की लाइनें निकल जाती है। बाकी इसका दोस्तों BRC इसका कोड है, इसको BRC और यह दोस्तों वेस्टर्न रेलवे के अंतर्गत आता है। यहाँ पे हमारी ट्रेन 10 मिनट खड़ी रहने वाली है। ये है बड़ौदा जंक्शन रेलवे स्टेशन। यहाँ पे आपको खाने पीने की भी सुविधाएँ मिल जाती है।